लुक एट दिस ब्यूटीफुल प्लांट। इसका बॉटनिकल नाम सिनामोनम टैमेला है और इसको आयुर्वेद में कफ वात शामक कहा गया है। इसको कॉमनली हम लोग तेज पत्ता का नाम से जानते हैं। जिन लोगों को खांसी का प्रॉब्लम रहता है वो 4 तेज पत्ता, उसके साथ एक छोटा सा टुकड़ा पिपली, एक छोटा सा टुकड़ा सूंठ और उसमें थोड़ा मिश्री मिलाकर उबाल के काढ़ा जैसे बना के दिन में 2 बार 7 से 10 दिन तक ले सकते हैं, जिसमें उनको मैक्सिमम आराम आएगा। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।